शामिल है। बहुत समय पहले की बात है। एक घना जंगल था जहां हर तरफ हरियाली, रंग बिरंगे फूल और नाचते गाते जानवर थे। इसी जंगल के किनारे एक छोटी सी नदी बहती थी और वहीं एक विशाल पीपल का पेड़ था जिसकी जड़ों में रहता था नागू सांप। नागू सांप अकेला रहता था। वो ना बहुत बुरा था ना बहुत अच्छा, बस अकेलेपन से उब गया था। दिन भर सूरज की गर्मी से बचता और रात को निकलकर चांदनी में सरसराता फिरता। उसी पेड़ की डाल पर रहता था रंग बिरंगा मोर जिसका नाम था मोरू। मोरू हर सुबह अपनी पूंछ फैलाकर नाचता और जंगल के जानवर उसे देखकर ताली बजाते। मोरू को अपनी सुंदरता पर बहुत घमंड था और पेड़ की जड़ के पास एक पत्थर के नीचे रहती थी चुन्नी चींटी। चुन्नी बहुत मेहनती थी, सुबह से शाम तक खाने की खोज में लगी रहती है। उसके पास घमंड नहीं था, लेकिन वो अपने काम पर बहुत गर्व करती थी। एक दिन जंगल में अजीब सी खबर फैल गई, सूखा पड़ने वाला है, पानी कम हो जाएगा। ये सुनकर सब जानवर चिंता में पड़ गए। चुन्नी ने तुरंत अपने दाने जमा करने शुरू कर दिए। नागू ने कुछ नहीं किया, बस पेड़ के नीचे लेटा रहा। मोरू बस अपनी सुंदरता में खोया रहा और सबको बताता रहा कि वो तो बारिश लाने वाला पक्षी है, उसके नाचने से पानी आता है। ओह, तो अब तू बादल कंट्रोल करता है? चुन्नी ने चिढ़कर कहा। हाँ बिल्कुल, मोरू ने गर्व से कहा। जब मैं नाचता हूँ बादल गदगद हो जाते हैं और बरसते हैं। नागू पास ही लेटा था, हंसते हुए बोला, वाह, मोर देवता की जय हो। अगर आपको ये मजेदार लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मोरू ने कैमरे की तरफ देखकर कहा, जो वहां था ही नहीं, लेकिन मोरू हमेशा खुद को फिल्म में समझता था। दिन बीतते गए, सूखा बाकी आ गया। नदी सिकुड़ने लगी, खाने के लिए फल कम हो गए। मोरू अब उदास था क्योंकि उसका नाच कोई असर नहीं कर रहा था। चुन्नी के पास खाना था, लेकिन वो बहुत कम बाहर निकलती थी। नागू अब ज्यादा क्रोधित रहता। एक शाम मोरू प्यास से बेहाल होकर गिर पड़ा। नागू ने देखा और कुछ देर तक सोचा, मुझे इसकी मदद करनी चाहिए, वो बड़बड़ाया। चुन्नी ऊपर से आवाज दी, अरे नागू, अब वक्त है दूसरों के लिए कुछ करने का। इस जंगल में अगर हम एक दूसरे का साथ नहीं देंगे तो सब खत्म हो जाएगा। नागू धीरे धीरे मोरू के पास आया। उसने पास की जमीन खोदी जहां एक गुप्त जल स्रोत था जो उसे पहले से पता था। थोड़ी ही देर में पानी निकल आया। मोरू ने आंखें खोली और धीरे से पिया। तुमने मेरी जान बचाई, मोरू बोला। नागू बोला, मैं अकेला था, लेकिन अब लगता है कि साथ रहना ही असली सुख है। चुन्नी नीचे आई और बोली, देखा, एकता में कितनी ताकत होती है। फिर तीनों मिलकर बाकी जानवरों की मदद करने लगे। नागू ने अपनी खुदाई से और पानी के स्रोत खोले, चुन्नी ने अपने दाने बांटे और मोरू ने जानवरों का मनोबल बढ़ाया। मोरू अब भी नाचता था, लेकिन घमंड के बिना। और हाँ, उसने नाच के बाद कहना शुरू किया, अगर आपको मेरी परफॉर्मेंस पसंद आई हो तो प्लीज सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताइए कि अगली बार किस गाने पर नाचूं। समय बीतता गया, बारिशें वापस आई, जंगल फिर से हरा हो गया। लेकिन अब वह जंगल थोड़ा अलग था। वहां के जानवरों में समझदारी, अपनापन और सहयोग की भावना आ गई थी। मोरू, नागू और चुन्नी अब सिर्फ एक दूसरे के दोस्त नहीं थे, बल्कि पूरे जंगल के नेता बन चुके थे, अपने अपने अंदाज में। मोरू प्रेरणा देता, नागू सुरक्षा करता और चुन्नी व्यवस्था संभालती। और जब भी कोई नया बच्चा जंगल में जन्म लेता तो उसकी पहली कहानी यही होती, एक सांप, एक चींटी और एक मोर की, जो अलग अलग थे पर साथ थे। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो दिल से एक लाइक दीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि अगली बार की कहानी सीधा आपके पास आए।